नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास ये एमआई का सेट आया है जिस पे कि कस्टमर बता रहा है कि चार्ज नहीं हो रहा है और इस पर माइक से आवाज़ नहीं जा रही है। तो हम आज इसका चार्जिंग जैक चेंज करेंगे और इसका हम माइक भी चेंज करेंगे। चलिए हम इसको पत्ते को बोर्ड से डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमने इस बोर्ड को जो है कि हमने पीसीबी से इस बोर्ड को मदरबोर्ड को इसको निकाल लिया है पीसीबी को। अब थोड़ा सा हम पहले क्लीन कर लेते हैं। थोड़ा सा इसके अंदर यहाँ पे थोड़ा सा पेस्ट लगा देंगे यहाँ पे कि हमारा जो हम सोल्डिंग मशीन से इसको निकालेंगे जैक को आराम से निकल जाए। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जैक जो है अच्छे से रिमूव कर लिया है हमने। थोड़ा सा जो इसकी इस पे दोस्तों हम इस पे जैक चेंज करेंगे। ये देखिए, इस पे ये वाला जैक लगेगा। ये देखिए, इस जैक को हम रिप्लेस करेंगे। थोड़ा सा हम इस पे पेस्ट लगा देंगे जिससे कि इसकी जो पकड़ है अच्छे से बन जाएगी। ये देखिए दोस्तों, हमने इस पे थोड़ा सा पेस्ट लगा दिया है इसकी वायर
को सोल्ड कर दिया है कि अच्छे से इस पर पकड़ बन जाए इसकी। थोड़ा सा और लगा देते हैं। अब हम इस जैक को इस पीसीबी पे बैठाते हैं। ये पीसीबी पे अच्छे से बैठ जाएगा तो हमारे अच्छे से जैक जो है वर्क करेगा। अब हम इस माइक्रो आयरन से इसकी जो पिनें हैं उसको सोल्ड कर देंगे अच्छे से। ये देखिए दोस्तों, ये पिन हमने अच्छे से सोल्ड कर दिया है इस हिस्से पे। अब हम इसकी चार्जिंग वगैरह थोड़ा सा हम इसको थिनर से साफ कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा बोर्ड जो है क्लीन हो चुका है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा और चिमटी की सहायता से इसके जितने भी हमारे प्रिंट थे हमने माइक्रो सोल्डर आयरन की सहायता से ये सब पे लगा दिया है और ये प्रॉपर मजबूत भी हो गया है, टूटेगा नहीं। अब एक मसला था कि इसका आवाज़ नहीं जाती थी, इसका हमने सर्विस कर दिया है। एक बार आयरन से इसको हम इस पर टिका देंगे थोड़ी देर के लिए। कई बार होता है दोस्तों कि माइक जो अंदर से होता है उसका जो सोल्डिंग होती है तो वो छूट जाती है, इस वजह से माइक में आवाज़ नहीं जाती है। एक बार हम इस पे आयरन थोड़ी देर के लिए रखते हैं, ये अंदर से हीट होके बराबर ये अपने प्रिंट पे दोबारा चिपक जाएगा। अब ये गर्म हो चुका है पीसीबी। चलिए दोस्तों, अब हम लगा के देखते हैं इस पे पत्ते को कि हमारा ये सही चार्जिंग जो हमने चेक सही किया था वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है कि नहीं। चलिए इसको हम देखते हैं। ये हमने इस पे लगा दिया है। अब हम इस पत्ते पे डाटा केबल लगाते हैं चार्जिंग वाली, देखते हैं कि ये देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन चार्ज
लेने लगा है। ये देखिए 9% बता रहा है। अब ये 10 हो गया। देखिए चार्जिंग बढ़ ही रही है। अभी हम थोड़ी देर के लिए रख के देखते हैं कि 10 से ऊपर होता है कि नहीं, तो हमें विश्वास हो जाएगा कि हमारा चार्जिंग जैक जो है सही वर्क कर रहा है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार भाइयों कि मेरी वीडियो को आप लोग लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कमेंट नहीं करते हो, जिससे मुझे हौसला नहीं मिलता है। मैं कितनी मुश्किल से वीडियो बनाता हूँ खास आप लोगों के लिए, तो यारों कम से कम कमेंट्स और लाइक शेयर तो ज़रूर कर दिया करो यार। मेहनत लगती है बड़े भाई वीडियो बनाने में। ये सब मैं आप लोगों के लिए ही करता हूँ तो दोस्तों। देखिए दोस्तों अभी तो 10 पे रुका हुआ है। अभी हम थोड़ा वेट कर लेते हैं कि 11 होता है कि नहीं होता। ये देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा 11% पे ही है, 10% पे सॉरी। थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं इसको। ये देखिए दोस्तों हमारा जैक जो है प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। ये देखिए पहले 10 था 11 हो गया है। तो यार अब तो एक लाइक तो बनती है और सब्सक्राइब तो बनता ही है दोस्तों। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। मैं इसकी लिंक दे दूँगा, आप मेरे चैनल पे जाके सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों नमस्कार, अगले वीडियो मिलते हैं। धन्यवाद।